अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है सब भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ज़मान में रखे और खैर खैरियत से रहो। ये हमारे पास गाड़ी आई है क्रिस्टल। ये जर्मन ब्रांड है, स्पोर्ट्स। जर्मन ब्रांड है, स्पोर्ट्स। कस्टमर कंप्लेन है, इसमें 3 फॉल्ट हैं। एक फ़ॉल्ट ये है कि ऑयल कम होता है और ऑयल लीकिंग है बहुत ज़्यादा। दूसरा फ़ॉल्ट ये है कि पानी कम होता है बहुत ज़्यादा। और तीसरा फ़ॉल्ट ये है कि गाड़ी मिसफायर करती है। तो आगे से मैंने खोल रखा है, सामान इसका मंगवाया है सारा, तो आपके साथ शेयर करते हैं इसका सब कुछ। हमने क्या क्या इसका चेंज करना है और क्या क्या हमें क्लीन करना पड़ेगा, किधर से लीक होता है और क्यों लीक होता है। तो चलते हैं आगे। और ये देखें, ये इसका ब्रांड नेम है गाड़ी का। चलते हैं आगे जाके तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये आ गए हम इसकी फ्रंट साइड पे। सबसे पहले बात करते हैं मिसफायर पे कि गाड़ी में मिसफायर क्यों होता है। तो ये आ गई हमारी प्लग कॉइल। ये आ गई हमारी प्लग कॉइल। हमारी जो प्लग कॉइल है, इसमें इसके अंदर ऑयल चला जाता है प्लग वाली जगह पे। ऑयल क्यों जाता है? ऑयल इसलिए जाता है कि ये हमारा टैबलेट कवर, जो हम जिसको ऑयल कवर गैस्केट कहते हैं, टैबलेट कवर के अंदर ये रिंग लगा हुआ होता है, ये सील होती है। तो ये हमारी सील ख़राब हो गई है, ये देखें, ये वर्क ही नहीं करती, हार्ड हो गई है। तो जब ये चीज़ें ख़राब हो जाएंगी तो उसके बाद हमारी कॉइल इस जगह पे कॉइल लगती है और ये सील हमारी इस जगह पे ऐसे लगी हुई होती है। तो ये लूज़ हो गई है, हार्ड होने की वजह से लूज़ हुई है। तो जब ये ख़राब हो जाएगी तो हमारा इंजन कोयल सारा प्लग वाली जगह पे जाने लग जाएगा, तो हमारी कोयलें शॉर्ट हो जाएंगी। हमारी कोयलें शॉर्ट होंगी तो हमारा इंजन मिसफायर करने लग जाएगा। ये हमारे पास ये इंजन है 6 सिलेंडर इंजन है और इसका मिसफायर करने का यही मसला था। तो चलते हैं आगे वाले फॉल्ट के अंदर। इसमें ऑयल बहुत ज़्यादा लीक था, ऑयल कम भी हो रहा था बहुत ज़्यादा। तो ये देखें, यहाँ पे इसके लगता है ऑयल फ़िल्टर और ऑयल कूलर लगा होता है, सही है। ऑयल कूलर को ये पानी वाले पाइप लगते हैं दो। एक पाइप इधर पीछे से आता है, एक पाइप हमारा ये वाला है। तो ऑयल कूलर इसका ख़राब हो जाता है क्योंकि वो प्लास्टिक की बॉडी होती है। मैंने इसका नया ऑयल कूलर मंगवाया है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये हमारे पास इसका नया ऑयल कूलर है। इधर हमारा फ़िल्टर लगा होता है। ये हमारा कूलर है जिसके अंदर हमारा ऑयल कूल होता है, ठंडा होता है, सही है। इसके इस साइड पे इस साइड पे पानी वाला पाइप लगता है। इस साइड से पानी हमारा इन होता है और इस साइड से हमारा पानी आउट हो जाता है, यानी कि इस साइड से हमारा पानी इंजन के अंदर चला जाता है। तो उसके बाद इस साइड से हमारा ऑयल आता है, इस साइड से हमारा ऑयल आउट हो जाता है। ये जो हमारा कूलर लगा हुआ है, इसके अंदर पानी भी आता है, इसके अंदर ऑयल भी आता है। इसमें 2 चीज़ें आती हैं। तो होता ऐसे है कि हमारा पानी, ऑयल हमारा ठंडा करने के लिए इसके अंदर आता है। तो उसके बाद ये हमारा फ़िल्टर लगा हुआ है, तो इधर से हमारा ऑयल फ़िल्टर होता है। तो अब चलते हैं इस मुद्दे पे कि हम इसको चेंज क्यों कर रहे हैं। हम इसको चेंज इसलिए कर रहे हैं कि ये जो रिंग है, ये प्लास्टिक की बॉडी होती है। ये सारी बॉडी इसकी प्लास्टिक की है। तो प्लास्टिक की बॉडी होने की वजह से ये चीज़ है, जो ये इंजन हीट होने के बाद जब हम बहुत ज़्यादा गाड़ी को ड्राइव करते हैं तो ये प्लास्टिक मेल्ट हो जाती है। जब ये प्लास्टिक मेल्ट होती है तो ये रिंग हमारे लीक होने लग जाते हैं। ये हमारे रिंग लीक होने लग जाते हैं। जब ये रिंग लीक होते हैं तो हमें ये पूरा यूनिट चेंज करना पड़ता है। तो इसलिए हम इस पूरे को चेंज कर रहे हैं। हमारे इंजन में ऑयल लीक होने की वजह ये थी
कि हमारा ये वाला पूरा यूनिट लीक था। तो ये हमारा यूनिट इस जगह पे फिक्स होता है। ये इसमें एक ये पानी वाला पाइप लगता है और ऐसे ही हमारे इसमें ऑयल स्विच, ऑयल प्रेशर स्विच और ऑयल प्रेशर स्विच भी हमारा ये हमारा ऑयल प्रेशर स्विच लगा हुआ है। ये हमारा हीट टेम्परेचर स्विच लगा हुआ है, जिधर से हमारा इंजन की हीट वाली गेज चलती है। इंजन बताता है कि हमारा इंजन ओवर हीट हो रहा है, ये लो टेम्परेचर पे, हाई टेम्परेचर पे कितना टेम्परेचर है। तो ये हो गया हमारा ऑयल लीक होने की वजह और क्यों हुआ है। अब तीसरा फॉल्ट ये है कि इसमें पानी कम हो रहा था। तो ये देखें, इस जगह पे थर्मोस्टेट लगता है, इस जगह पे हमारे वाटर पंप लगता है। ये कंप्लीट ये जो हाउस है ये हमारा वाटर पंप के लिए है, ये हमारा थर्मोस्टेट के लिए है। तो थर्मोस्टेट ये हमारा थर्मोस्टेट वाला पॉट्स, ये चीज़ हमारी इस जगह पे ऐसे फिक्स होनी होती है। तो ये हम क्यों चेंज कर रहे हैं कि ये जो हमारा पार्ट्स है ये हमारा ख़राब हो गया। जैसे हमारा ये प्लास्टिक का बना हुआ है, ये भी ख़राब हो गया। ऐसे ही हमारा ये भी प्लास्टिक है, ये हमारी प्लास्टिक है जो इंजन हीट होने की वजह से ये चीज़ें इनकी ख़राब हो जाती हैं। तो ये हमारा पानी इस वजह से कम हो रहा था कि ये मेल्ट होने के बाद ये लीक होने लग गया था। ये भी हमारा लीक होने लग गया था और उसको चेंज करने के लिए हमें ये थर्मोस्टेट भी नया लगाना पड़ेगा। ये हमारा थर्मोस्टेट है कंप्लीट, ये इसका थर्मोस्टेट ऐसे ही मिलता है। ये हमारा कंप्लीट थर्मोस्टेट है। ये हमने सारे ओरिजिनल पार्ट्स मंगवाए हैं शारजा से। ये हमारे सारे ओरिजिनल पार्ट्स आए हैं इस गाड़ी के शारजा से। मैं आपको पार्ट्स नंबर भी इसका चेक करवाता हूँ। और ये देखें, ये देखें, ये है हमारा पार्ट्स नंबर। ये हमारा ऑयल कूलर का पार्ट्स नंबर है। फिर आ जाते हैं हम वाटर पंप की तरफ। ये है हमारे पास वाटर पंप। तो ये वाटर पंप हमने ये भी ओरिजिनल न्यू मंगवाया है। ये देखें, इसके ऊपर बकायदा ब्रांडिंग हुई है कंपनी की, ठीक है। तो ये वाटर पंप भी हमारा एक तो हमारे वाटर पंप की पुराने वाले की इधर से सील लीक हो गई थी, दूसरा हमारे वाटर पंप का गैसकेट लीक हो गया था। तो इसलिए हमने ये देखें ये हमने वाटर पंप का नया गैसकेट भी लगवाया है। तो हम इन चीज़ों को फिक्स करेंगे। अब एक दफ़ा हम इसको अच्छे तरीके से कर लें क्लीन करने के बाद हम इन चीज़ों को करेंगे फिक्स। ये है इसका पार्ट नंबर। तो हमेशा जब भी आप जर्मन गाड़ियों का, अमेरिकन गाड़ियों का काम करें तो कोशिश करके उसमें जुगाड़ लगाने की कोशिश ना करें, उसमें हमेशा न्यू पार्ट्स ही फ़िक्स करें। क्योंकि जब आप न्यू पार्ट्स फ़िक्स करेंगे तो आपकी गाड़ी में दोबारा फिर वो मसला नहीं आएगा। तो हमने इसका रेडिएटर भी खोल रखा है, ये देखें हमने इसका रेडिएटर भी खोला हुआ है क्योंकि इधर जितनी डस्ट है उस वजह से हमारा रेडिएटर भी बंद हो गया होगा। तो हम इसका रेडिएटर भी क्लीन करवाते हैं और उसको भी अच्छे तरीके से क्लीन करके गाड़ी को अच्छे तरीके से करते हैं फिक्स। और इंशाल्लाह हमारा ऑयल कम होने का हीट। तो हम इसको अच्छे तरीके से करते हैं क्लीन। सबको क्लीन करने के बाद इंजन को भी अच्छे तरीके से वॉश करके, ताकि हमारा जितना भी ऑयल से डस्ट लगी हुई है इंजन के साथ सारी हम उसको करते हैं क्लीन करके अच्छे तरीके से हम फिर इसको फिक्स करेंगे। सारे सामान को फिक्स करने के बाद फिर हम गाड़ी को ड्राइव करेंगे। इंशाल्लाह हमारे तीनों फॉल्ट क्लियर हो जाएंगे, मिस फायर वाला भी और वाटर लीकिंग का भी, इंजन ओवर हीटिंग का भी और ऑयल कम होने का, ऑयल लीकिंग का। ये हमारे तीनों के तीनों फॉल्ट जो हैं हमारे क्लियर हो जाएंगे। हमारे फॉल्ट आए क्यों थे? हमारे फॉल्ट इसलिए आए हैं कि ये गाड़ी स्पोर्ट्स है, सही है। तो ये गाड़ी जब हम हाई स्पीड में चलाते हैं तो इंजन बहुत ज़्यादा हीट होने की वजह से इसके साथ प्लास्टिक की जो भी चीज़ें लगी हुई होती हैं वो अक्सरियत ऐसे मेल्ट हो जाती हैं। तो इन गाड़ियों में इसमें आ गया, डोज़ में आ गया। ये डोज़ कंपनी की बहुत सी गाड़ियाँ ऐसी हैं जिनमें यही कॉमन फॉल्ट आता है, ये चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ती हैं। सम टाइम ऐसा भी होता है कि वॉल कवर
पूरे का पूरा मेल्ट हो जाता है तो वाल कवर भी हमें चेंज करना पड़ता है। लेकिन इस गाड़ी में इसके वाल कवर ख़राब नहीं हुआ, वाल कवर हमारा बच गया है। बस उनके सीलें, उसकी कॉइलों वाली सीलें और वाल कवर का जो जैन है, गैस्केट कहते हैं जिसको जैन भी कहते हैं, तो वो हम सिर्फ उसका चेंज करेंगे, उसको अच्छे तरीके से क्लीन करेंगे। जब भी काम करना है, जो भी काम करना है, उसको सबसे पहले अच्छे तरीके से क्लीन किया जाए। क्लीन करने के बाद जो भी आप पार्ट्स खोलेंगे उसको अच्छे तरीके से फ्रेश करके, क्लीन करके, प्यारा सा करके फिक्स करेंगे तो अच्छा रिस्पॉन्स आएगा और गाड़ी में इंशाल्लाह कोई फॉल्ट भी बाकी नहीं रहेगा। आपकी फ़िटिंग भी अच्छी होगी और दिखने में भी अच्छा होगा और वो फ़िटिंग आपकी ज़्यादा देर तक चलेगी। और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर भी करें, लाइक भी करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को पूरा वॉच किया करें। अल्लाह हाफ़िज़।